इसके अच्छे दिन चल रहे हैं। ये तो भाई मजे का, इसका फोन भी खराब हो गया परसों। ओ गाइस ये देख सकते हैं, भैंसा अभी तक यहीं बैठा पड़ा है, हिल भी नहीं रहा है, मुस्कुरा रहा मन ही मन। राजा रानी, हेलो राजा रानी, खाना खा रहे हैं भाई, बिजी है भाई राजा। चलो भाई बिजी। तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और अभी चलते हैं बाहर और फिर मिलते हैं। आज जाना है, दरअसल मोहन की गाड़ी ख़राब है तो उसको रिपेयर करवाना है, तो उसका फ़ोन आया था कि भाई चलते हैं। मैंने बोला ठीक है भाई चल लेते हैं, तो उसी की गाड़ी के लिए जा रहा हूँ, निकलते हैं। A few moments later. गाड़ी ख़राब हो गई, इसी को लेके जाना है। बैटरी सोच रहा हूँ, बैटरी निकाल के ले गाड़ी में। गाड़ी में ये दिक्कत आ गई है बैटरी की, अभी ये कह रहा बैटरी निकालूंगा और फिर लेके जाऊंगा यार। तेरा क्या कहना है? मेरा क्या कहना, कुछ नहीं मेरा कहना। ये डर रहा है पहले से एक्सपोज तो यहाँ मोहन की गाड़ी यहाँ होगी रिपेयर। हाँ भाई तेरी कैसी हालत है धक्का लगा के? भाई मैं तो बॉडी बन गई देख, पहले देख हालत तो मेरी खराब है भाई, ना ज़्यादा खींच के लाऊं, मेरा अभी दिल धड़क रहा बड़ी तेज। सही बात है भाई। तो दोस्तों देखते हैं पूरा भी आजा गाड़ी, धक्का लगा आते सूख गई यार वो चल रहा वहाँ। तो अभी इसकी गाड़ी की बैटरी खुल रही है। इसका मतलब बहुत चल रहा है अभी। हाँ अबे पैसे नहीं है मेरे पे भाई, इसलिए चल रहा है अभी। इसमें पैसे बहुत हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? ये वक्त का फेर है यार, और किसी दिन जेब में भैया लाखों भी हो सकते हैं। क्यों? अरे घंटा कम बोलता है, अच्छा बुरे दिन है मेरे, सिर्फ बुरे दिन चल रहे हैं भाई 3 साल से। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? अच्छे नहीं आए, अच्छे आई नहीं। इसके अच्छे दिन चल रहे हैं। ये तो भाई मजे का, इसका फोन भी खराब हो गया परसों। ओ पूरा दिन घर में पड़ा हुआ। इससे अच्छे दिन क्या सकते, इंसान का फोन खराब हो गया। ये देख सकते हो सामने गली बन रही है, इसमें भी ये ऑफ रोडिंग करेगा, ये तैरेगा इसमें। 2-3 साल हो गई तैर लेगा तू इसमें? पत्थरों पे इतना पानी है भाई है। पेट्रोल देख सकते हो फुल भरा अबे हुआ हमने है। कितने का डलवाया था उस दिन यार? अबे उस दिन बहुत डलवा दिया था। ये देखने इसमें कैमरा मार, ये देख सकते ये देख रहा हो है यार, भरी है टंकी तो। टंकी फुल है। A few moments later. दोस्तों ये हमारे यारी दोस्तों में ये कौन है? ये हमारा बड़ा बूढ़ा है। गजब बेइज्जती है। बहुत पूजनीय है, बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं, ये बहुत पूजनीय है। हाँ इसको हर वक्त पूछ के चलता है। इसको पूछ के चलते हैं कि इनको दिल में कोई ठेस ना लग, कोई ठेस ना लग जाए। अलग बात है, घर में गालियां खाता रहता है। इसकी तरह तेरे कॉलेज खुल गए? कॉलेज बंद पड़े हैं। खुशी है बे, खुशी है। इसकी तो क्लास लग रही है ऑनलाइन। इसकी तो अलग क्लास लग रही है बे, एक्स्ट्रा लेवल की, हाई लेवल की भी होती है। हाँ। आज में क्लास का अलग। तो यहाँ क्या करने आए हो? चौमिन खाने आए हैं। क्या ये सूंघने आए हैं चौमिन को? बचपन में बहुत खाए। आगे भाई चौमिन। मुझे क्या ये लो। पीछे कौन है? फिर पीछे आके नहीं गया। चुप, बिल्कुल चुप। बहुत कोशिश की थी। इसके पीछे थे, इसको भर के 10 रुपए में है। ये कहते थे यार भाई कितनी लाल मिर्च इसमें। दोस्तों अभी चाउमीन खाने आए हुए थे, फिर इसके बाद चलते हैं यहाँ से। और इसकी गाड़ी के लिए मिस्त्री ने बोला 2 घंटे बाद आना, तब मिलेगी फुल चार्ज। फिर उसके बाद चलेंगे। भर रहा है दबा के। 10 रुपए लिए। 2 hours later. कोई बात। चला के देखिए। तो दोस्तों देख सकते हो एकदम नई गाड़ी हो गई है इसकी। कहाँ पहले कैसी लेके आया था। इन भाइयों ने सही से मतलब सही अच्छा काम करा है। नहीं भाई ने ये तो बोला था काम तो 1 नंबर होगा। भाई वैसे होगी ना गाड़ी एकदम ओके? ठीक है भाई। कपड़ा
तो भाई की गाड़ी तो चमका दी भाई। दोस्तों 1-2 घंटे में इसकी गाड़ी एकदम ओके हुई है। अभी चलते हैं आगे, फिर मिलते हैं, बताते हैं आप। टाइम लग गया इसकी गाड़ी में? 2 घंटे लगा दिए पूरे। 2 घंटे लग गए और अभी हम आ चुके हैं इसके घर पे। फिर चलते हैं, यानी इसको दोस्त को दे के आ जाएगा। 20 minutes later. गाइस ये देख सकते हैं भैंसा अभी तक यहीं बैठा पड़ा है, हिल भी नहीं रहा है, मुस्कुरा रहा मन ही मन। हम बाइक भी देके आ गए बट ये बंदा टच से मत नहीं हुआ। और क्या चल रहा है? ये कौन सा गेम है बे? बस ऐसे साउंड क्रिएट कर रहा है। बड़ा हरामी हो बेटा। बहुत बढ़िया। तू कहाँ घर जा रहा है? खड़ा हो ना थोड़ी देर, क्या ही जाएगा, थोड़ी देर खड़े होते। आजा लगा फिर तो जाएगा, खा पी के सोएगा। आजा, मेरा तो मन ही नहीं कर रहा आज जाने का यार। इसके पास हाँ। 3 hours later. तो दोस्तों अभी घर पे आ चुका था मैं, और ये देख सकते हो ये 2 अंदर बैठे हुए हैं और ये मूवियाँ देख रहे हैं। इनका यही काम है। 8:01 p.m. तो ये फ्राई चावल है, सलोनी वो खाली मनीष के बोले। आज का दोस्तों ब्लॉग यही था। मोहन की गाड़ी वाड़ी ख़राब हो गई थी, फिर उसके बाद चले गए थे वहाँ, उसकी गाड़ी वाड़ी ठीक कराई, उसमें काफ़ी टाइम लग गया। फिर शाम को घर पे आया था और अभी टाइम हो चुका है। तो जब तक के लिए बाय। अगर ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अच्छे से ब्लॉग के साथ, जब तक के लिए।